दक्षिण अमेरिकी देश कोलंबिया में आज सुबह 7 बजे धरती ऐसी कांपी कि देखते ही देखते शहरों की तस्वीर बदल गई। 7.4 की तीव्रता वाले भूकंप ने पश्चिम कोलंबिया को बुरी तरह हिलाकर रख दिया। देखते ही देखते सड़कें मलबे से पट गईं, इमारतें ताश के पत्तों की तरह ढह गईं और भूकंप में मरने वालों का आंकड़ा 132 तक पहुंचने की खबर है, जिसमें 600 से ज्यादा लोग घायल बताए जा रहे हैं। सबसे ज्यादा तबाही काली, पेराइरा और माइजालेस जैसे शहरों में दिखाई दी। कहीं अस्पताल भर भरा कर गिर गया तो कहीं होटल और रिहायशी इलाके देखते ही देखते मलबे में तब्दील हो गई। पेरेइरा में दर्जनों इमारतों के ढहने की खबर है, जबकि काली में भी कई इमारतें जमींदोज हो गईं। इन तस्वीरों में तबाही का मंजर देखिए।